أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب عزتنا علم ارم مر علم اضافہ فرما. جی دوستوں, ہم ڈسکس کر رہے تھے فارماکولوجی کے چیپٹر, ٹھیک ہے, جو کہ فارماکولوجی کے چیپٹر ڈفرینٹ چیپٹر ہم ڈسکس کر رہے تھے, جو کہ آج جو ہماری چیپٹر جو ٹاپکس ہیں وہ ہیں اینٹی ہیلمنتک ڈرگ, ٹھیک ہے. اینٹی ہیلمنتک ڈرگ ہم جس میں آج کے لیکچرس میں ہم ڈسکس کریں گے, ٹھیک ہے. بینزیڈامیزول, ٹھیک ہے, بینزیمیڈازول, اس میں جو آتے تھائیبینڈامیزول, ٹھیک ہے, اور ایبینڈامیزول, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں البینڈامیزول, ٹھیک ہے, تو اس کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے, اس کے میکینزم آف ایکشن کے بارے میں ڈسکس کریں گے, اس کی فارماکوکائنیٹکس کے بارے میں ڈسکس کریں گے, اس کی ایڈورس ایفیکٹ جو ہماری باڈی پہ, جو اگر ہم یہ ڈرگ لے لیں تو اس ہماری باڈی پہ کیا افیکٹ پڑتا ہے, اور اس کی کیا ڈیزیز کاز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ہم ان کے بارے میں پڑھیں گے, اور اس کی یوزز, ٹھیک ہے, کون کون سے ڈیزیز کے لیے ہم یہ دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے, استعمال کرتے ہیں, اس کے بارے میں ہم بریفلی ڈسکس کریں گے. لیٹس ہم بورڈ کی طرف چلتے ہیں کہ آج جو ہمارے ٹاپکس ہے وہ اینٹی ہیلمنتک ڈرگ ہے. اینٹی ہیلمنتک ڈرگ میں جو کہ ہم ڈسکس کریں گے بینزیمیڈازول, ٹھیک ہے, بینزیمیڈازول میں آ جاتے ہیں تھائیبینڈامیزول, میبینڈازول, ٹھیک ہے, البینڈامیزول, ٹھیک ہے, جو کہ آج جو ہم یہ تھری جو ڈرگ ہے, تین جو ڈرگ ہے وہ ڈسکس کریں گے, ٹھیک ہے. یہ گروپ آف جو کہ ڈرگ ہے جو کہ ڈسکورڈ بائی 1965 میں, جو کہ کے بعد جو نو بینڈامیزول اور جو البینڈامیزول جو کہ کامنلی جو کہ یوز کرتا ہے 1965 کے بعد, جو کہ کیونکہ یہ ڈسکورڈ بائی میڈل ٹاکسیسٹی کی وجہ سے, ٹھیک ہے, یہ اس کی جو استعمال کے بعد جب یہ 1965 میں, ٹھیک ہے, تو یہ بینڈامیزول اور البینڈامیزول جو کہ یوز ہونا کامل یوز ہونا اسٹارٹ ہو, جو کیونکہ اس کی کیا ہے میڈل ٹاکسیسٹی ہے, جو کہ بیٹر اینٹی ہیلمنٹک ڈرگ ہے, تو اس وجہ سے, ٹھیک ہے, یہ میبینڈازول اور البینڈازول جو کہ استعمال ایز کمپیئر ٹو تھائیبینڈازول, ٹھیک ہے, جو کیونکہ تھائیبینڈازول کی کیا ہے اس کی سائڈ جو افیکٹ ہے اور اس کی جو کہ ایڈورس افیکٹ زیادہ ہے اس کی, اور نیوروٹاکسیسٹی کی وجہ سے, ٹھیک ہے, ایز کمپیئر ٹو پریفر دیتا ہے ایبینڈامیزول, ٹھیک ہے, اور البینڈازول, ٹھیک ہے. پھر ہم ڈسکس کریں گے, ٹھیک ہے, ٹیسٹ کرتے ہیں تھائیبینڈازول, ٹھیک ہے, تھائیبینڈازول کیا ہے, یہ بینڈامیڈازول ہے, ٹھیک ہے, جو کہ ایکٹ کرتا ہے کیا بینڈامیڈازول, ٹھیک ہے, جو کہ بٹ ڈیو ٹو فریکوینٹ سائڈ افیکٹ اٹ از ناٹ بی پریفرڈ, ٹھیک ہے, جو کہ بینزیمیڈازول, ٹھیک ہے, یہ لائک ایکٹ کرتا ہے کس کی طرح, ٹھیک ہے, یہ بینڈامیڈازول جو کہ, ٹھیک ہے, اس کی طرح ایکٹ کرتا ہے, اور اس میں جو ہے یہ فریکوینٹلی سائڈ افیکٹ ہے, اس کی وجہ سے یہ یوز نہیں کرتا, ٹھیک ہے, جو کہ ڈاکٹر پریفر نہیں کرتا اس کو استعمال کرنے, ٹھیک ہے. اس کے اگر ہم ایڈورس افیکٹ کی بات کریں تو تھائیبینڈامیزول جو کہ اس کے ایڈورس ڈیزینیس ہوتا ہے, اینوروگزیا, وومیٹنگ, ٹھیک ہے, بریڈیکارڈیا, ٹھیک ہے, ہائپوٹینشن اینڈ کنولیوژن اینڈ لیور ڈسفنکشن, جو لیور ڈسفنکشن ہو جاتے ہیں, لوس آف اپیٹائٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اینوروگزیا ہوتا ہے, وومیٹنگ, الٹی ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے, یہ سارے اس کے کیا ہے جو کہ کیا ہے اس کی سائڈ ایڈورس افیکٹ یا سائڈ افیکٹ ہے. الٹرنیٹیو یوز ایز البینڈازول, جو کہ الٹرنیٹیو اس کو یوز کرتا ہے البینڈازول کے ساتھ, ٹھیک ہے, سم ٹائم, ٹھیک ہے. ایبینڈازول جو کہ میبینڈازول جو کہ اگر ہم بات کریں میبینڈازول کیا ہے, یہ براڈ اسپیکٹرم ہے جو کہ اینٹی ہیلمنتک ہے, ٹھیک ہے, جو کہ ہم استعمال کرتے ہیں کہ راؤنڈ وارم, ہک وارم, اسٹیپ وارم, ٹھیک ہے, پن وارم, ان کے ٹریٹمنٹ کے لیے, ٹھیک ہے, ہم جو کہ یوز کرتے ہیں جو کہ اسٹرونگ لائسائڈس, ٹھیک ہے, اسٹنکولائڈس انفیسٹیشنس کے لیے جو کہ ہم کیا کرتے ہیں, جو کہ امیڈازول جو کہ ہم یوز کرتے ہیں, جو کہ کیا ہے, اور آلسو ہم کیا کرتے ہیں جو کہ ایک ہے لیویکس ہے, ان کی ڈسٹرکشن کے لیے ہم جو کہ یوز کرتے ہیں, یہ ڈسٹرکشن کرتے ہیں ایک کی لیویکس کی, ٹھیک ہے, اور یہ پریسائڈ جو کہ کیا کرتے ہیں جو کہ اس کی ڈیتھ کرتا ہے, اور سلولی جو کہ ایکسپیل ہوتا ہے یہ ڈرگ فرام گٹ, ٹھیک ہے. اگر اس کی میکینزم آف ایکشن کی اگر ہم بات کریں تو میکینزم آف ایکشن میں آتا ہے البینڈازول اور میبینڈازول جو کہ بینزیمیڈازول ہیں, جو کہ بینزیمیڈازول کیا کرتے ہیں, یہ جا کے ہمارے بیٹا ٹیوبولرس, ٹھیک ہے, بائنڈ کرتے ہیں بی ٹیوبولرس آف پیراسائٹ کے ساتھ, بی ٹیوبولس آف پیراسائٹ کے, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ وہ کیا کرنا سنتھیسس کرنا اسٹارٹ ہوتا ہے مائکرو ٹیوبولس کے, ٹھیک ہے, اور یہ کیا کرتے ہیں جا کے جو کہ ہماری جو
पेरिसाइड की जो अपटेक ऑफ ग्लूकोज को ये क्या करता है, डिक्रीज करता है और पेरिसाइड की डेथ करता है। ठीक है, हमें मेबेंडाजोल्स और एल्बेंडाजोल्स इनकी जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो सेम है। ठीक है, और इसके बाद हम डिस्कस करेंगे मेबेंडाजोल की फार्माकोकाइनेटिक्स। ठीक है, फार्माकोकाइनेटिक्स क्या है? ठीक है, ये मेबेंडाजोल जो कि प्रोलॉन्ग क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, 10% फ्रॉम गट में। ठीक है, और आल्सो अंडरगो फर्स्ट पास मेटाबोलिज्म। ठीक है, और ये जो कि मेटाबोलाइट होता है फैटी, जो कि फूड के साथ जो कि इनहेंस करता है एब्जॉर्प्शन को, और ठीक है, और ये रिड्यूस करता है इसकी इफेक्ट है, जो कि इफेक्ट है ऑन द पेरिसाइट। तो इस वजह से हम इसमें क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं। ठीक है, जो कि फैटी फूड्स है। ठीक है, जो कि बाइंड करता है प्लाज्मा प्रोटीन के साथ, और ये क्या करते हैं, मेटाबोलाइज होता है लिवर में। ठीक है, अगर हम इसके एडवर्स इफेक्ट की अगर हम बात करें, जो कि अगर मेबेंडाजोल दे तो इसकी क्या हमारे बॉडी पे क्या साइड इफेक्ट, क्या एडवर्स इफेक्ट करते हैं, तो इसकी वजह से हमें अगर ये ड्रग दे तो इसके साथ नोजिया होना स्टार्ट होता है, एब्डोमिनल पेन होना स्टार्ट होता है, डायरिया होता है, लूज मोशन। ठीक है, लार्ज डोज अगर हम दे तो इसकी वजह से सर में दर्द होना स्टार्ट होता है, हेडेक होता है, डिजीनेस होना स्टार्ट होता है, और अगर ज्यादा यूज करें इस तरह के ड्रग तो उस पेशेंट्स में हेयर लूज होना स्टार्ट हो जाते हैं। ठीक है, और ग्रेनोसाइटोपेनिया हो जाते हैं। ठीक है, जो कि अगर ये क्या करता है, ये एबनॉर्मल करता है। ठीक है, माइग्रेशन जो कि रोड वार्म को, ठीक है, थ्रू किसके साथ, उसमें कम जो कि आते मूत और नोस के साथ। ठीक है, इसमें जो कि एबनॉर्मल माइग्रेशन करता है। ठीक है, ये ड्रग, ठीक है, रोड वार्म की। ठीक है, ये शुड भी क्या करते हैं, ये अवॉइड इट करते हैं, क्योंकि जो कि प्रेगनेंसी वुमेन्स में, ठीक है, फीमेल में जो कि प्रेग्नेंट हो, इसमें हम नहीं दे सकते। ठीक है, मेबेंडाजोल्स, ठीक है, क्योंकि ये टेट्राजोनिक है। ठीक है, ये क्रॉस करता है प्लेसेंटा को, और जो कि लेस देन 2 ईयर जो बेबी हो उसको भी हम नहीं दे सकते चाइल्ड को। ठीक है, जो कि इसकी ईयर। ठीक है, अगर हम इसकी यूजेस की बात करें, मेबेंडाजोल जो कि हम इस्तेमाल करते हैं ट्रीटमेंट के लिए, किस ट्रीटमेंट के लिए, जो कि रोड वार्म हो, हुक वार्म हो, टेप वार्म हो, पिन वार्म हो, इनकी जो पेरिसाइट, जो कि इंडस्ट्रीशियल जो कि पेरिसाइट है, इनके ट्रीटमेंट के लिए हम ये क्या करते हैं, ये दे देते हैं मेबेंडाजोल, जो कि क्या है, मल्टीपल क्या है वॉर्म्स। ठीक है, ये इन्फेस्टेशन जो कि क्या करते हैं, इसकी ट्रीटमेंट के लिए हम देते हैं स्पेशली। ठीक है, इसके बाद जो थर्ड है एल्बेंडाजोल। ठीक है, एल्बेंडाजोल की अगर हम बात करें, ये भी क्या है, ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम से, और ये एंटी हेलमेंटिक ड्रग है अगेंस्ट, ठीक है, जो कि मोस्ट इफेक्टिव एक्टिव करता है। ठीक है, स्टिमुलेट करता है, जो कि इट इज प्रो ड्रग इन एक्टिव मेटाबोलाइट्स। ठीक है, एल्बेंडाजोल इज अ गुड एफिशिएंसी। ठीक है, वो गुड एफिशिएंसी करता है किस में, अगेंस्ट किसके साथ, जो कि हमारे जो इंडस्ट्रीशियल लेवल पर हमारे बॉडी में जो है रोंड वार्म और हुक वार्म और पिन वार्म, थर्ड वार्म के अगेंस्ट में क्या करते हैं, ये गुड एफिशिएंसी देता है। ठीक है, एल्बेंडाजोल यूजफुल, ठीक है, हेडेट डिजीज, जो कि एल्बेंडाजोल जो कि हम इस्तेमाल कर रहे हैं हेडेट डिजीज में। ठीक है, अगर हम इसकी फार्माकोकाइनेटिक्स की अगर हम बात करें, ठीक है, इसकी फार्माकोकाइनेटिक्स क्या है, ठीक है, तो ये एल्बेंडाजोल जो कि रैपिडली क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है फ्रॉम गट में, अगर हम फैटी फूड अगर हम यूज करें जो कि इनहेंस करते हैं इसकी एब्जॉर्प्शन में, एल्बेंडाजोल्स की जो है अगर हम मेडिसिन जो ड्रग ले, और इसके साथ अगर हम कोई पेशेंट्स जो कि फैटी फूड्स ले, तो वो क्या करते हैं, एनहेंस करता है इसकी एब्जॉर्प्शन को, और इसकी क्या है इफेक्ट को, जो कि अगेंस्ट द पेरिसाइट पे या रोन वार्म, हुक वार्म, टेप वार्म की। ठीक है, उस पेरिसाइट के अगेंस्ट में क्या करते हैं, उसकी इफेक्शन को, इफेक्ट को क्या करते हैं, वो रिड्यूस करते हैं। इसकी वजह से हम इसको क्या करते हैं, गिवन एम्प्टी स्टोमक, ठीक है, हम इसको खाली पेट हम इसको उस पेशेंट्स में हम दे देते हैं मोस्टली इस तरह के काजेस हो तो इंडस्ट्रीशियल वार्म में। ठीक है, जो कि ट्रीट करने के लिए, ठीक है, जो कि वाइल्ड प्रेसाइड्स इन द टिश्यू, अगर टिश्यू में भी हो तो हम इसकी क्या करते हैं, ये एम्पिटी स्टोमक हम इस पेशेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं डॉक्टर मोस्टली, जो कि रैपिडली मेटाबोलाइज होता है हमारे लीवर में, ये एल्बेंडाजोल। ठीक है, एल्बेंडाजोल जो कि रैपिडली जो कि मेटाबोलाइज होता है लीवर में, और जो कि इसकी एक्सक्रीशन होता है हमारे यूरिन के साथ, ये ड्रग एक्सक्रीट होता है। ठीक है, अगर ये लेने के बाद हमारे बॉडी पे क्या इफेक्ट पड़ता है, कि मोस्टली जो कि सेम है एज कम्पेयर टू मेबेंडाजोल, ठीक है, इसमें नोजिया होता है, डायरिया होता है, ठीक है, एब्डोमिनल पेन, पेट में दर्द होना स्टार्ट होता है, इसके साथ साथ उस पेशेंट में हेडेक होना स्टार्ट होता है, डिजीनेस होता है, एलर्जिक रिएक्शन होता है, केनोकोराइडोज। ठीक है, इसके साथ साथ अगर हम उस पेशेंट ने हाई डोज लिया हो, ठीक है,
एल्बेंडाजोल्स की, तो ये ज्वाइंटिस कास कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल जो जिसमें बिलिरुबिन इंक्रीज होता है, नॉर्मल जो बिलिरुबिन जो है 1.2 होता है, अगर ये 1.2 से 0 से 1.2 इंक्रीज हो तो ये एडल्ट में क्या होना स्टार्ट होता है कि बिलिरुबिन ज्वाइंटिस कास करते हैं, ठीक है। फीवर्स होना स्टार्ट होता है, वीकनेस, एलोपेशिया होता है, ठीक है। और इसके साथ ये क्या है, कंट्राइंडिकेशन है इन प्रेगनेंसी, क्योंकि ये टेराटोजोनिक है, ठीक है, क्योंकि ये प्लेसेंटा को क्रॉस करते हैं, और डेफनेस या मिसक्रेशंस कर सकते हैं, ठीक है बेबी पे, तो इसकी वजह से ये क्या है, कंट्राइंडिकेशन है टेराटोजोनिक की वजह से है, ठीक है। इसके अगर हम यूजेस की अगर हम बात करें तो यूजेस हम किस में देते हैं, हम इसकी हुक वार्म, राउंड वार्म में, ठीक है, जो कि हम इसकी एल्बेंडाजोल जो कि प्रिस्क्राइब करते हैं कितनी, 400 mg, जो कि डेली हम 4 to 8 3 to 8 days के लिए हम इसके ट्रीटमेंट के लिए हम ये प्रिस्क्राइब करते हैं। ट्राइकिनोसिस हुक वार्म की ट्रीटमेंट के लिए भी हम एल्बेंडाजोल एज ड्रग ऑफ चॉइस हम देते हैं टेप वार्म में, ठीक है। न्यूरोसिस्टोसिरोसिस के लिए हम इसकी क्या करते हैं, 400 mg हम देते हैं 21 days के लिए तक, ठीक है, इसकी ट्रीटमेंट के लिए TDS, ठीक है। हेडेटेड डिजीज के लिए भी हम क्या करते हैं, हम इसकी एल्बेंडाजोल 40 mg हम TDS, ठीक है, 4 days के लिए हम दे देते हैं, ठीक है। और फिलेरेसिस के लिए भी हम क्या करते हैं, फिलेरेसिस की ट्रीटमेंट के लिए भी हम इसकी रिकवरी के लिए भी क्या करते हैं, हम एल्बेंडाजोल दे देते हैं। अगर आपको ये सारे थे जो कि एंटी हेलमेटिक ड्रग के जो कि तीन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग के हमने डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।